एक भूखी लोमड़ी धूप वाली घाटी में भोजन की तलाश में थी। उसका पेट गुड़गुड़ा रहा था। उसने ऊंचे पर लटके रसीले अंगूर देखे। वे मोटे लग रहे थे। वह उन्हें पकड़ने के लिए कूदा, लेकिन वे बहुत ऊंचे थे। निराश होकर उसने कहा, ये अंगूर वैसे भी खट्टे हैं, और चला गया। एक पक्षी ने चहकते हुए कहा, हार क्यों माननी, कोई दूसरा तरीका आजमाओ। लोमड़ी को एहसास हुआ कि पक्षी सही कह रहा था। एक और तरीका था। वह एक छड़ी लेकर लौटा, अंगूरों को नीचे गिराया और भोजन का आनंद लिया। नैतिक, हार मत मानो, प्रयास सफलता लाता है। एक अलग तरीका आजमाओ।